हम कर रहे हैं मेडिकल एस्ट्रोलॉजी पार्ट 2 ना। पार्ट 2 कंटिन्यू। ठीक है। हम्म। अब ना मेरे को ये याद नहीं है कि लास्ट में कहाँ तक करवाया था मैंने। एक मिनट। शीतल जी आएंगी ना। हम्म, हाँ मुझे याद है थोड़ा। हमने लास्ट का कॉम्बिनेशन करा था। इस रफ स्किन, जिन लोगों की स्किन रफ होती है ना, या स्किन पे स्पॉट्स होते हैं, जैसे इवन हाँ। अनइवन स्किन होना, हम्म। तो वो मरकरी प्लस मार्स, जिन भी लोगों के चार्ट में मरकरी अफ्लिक्टेड हो गया, मतलब मार्स के साथ आ गया, मरकरी स्किन है ना हमारी, हम्म। तो वो रफ स्किन प्रॉब्लम या रेडिशनेस या फिर जैसे धब्बे वगैरह इस टाइप की प्रॉब्लम देता है। हाँ, मैं समझ गई। अब आप लिख लो। अ, आंखों से पानी निकलना प्रॉब्लम होती है ना, ये भी आईज वाटरी आईज, जैसे काफी हम्म। लोगों की निकलते ही रहता है बहुत फ्रीक्वेंटली। हम्म। तो मून प्लस सैटर्न। हम्म। और बड़ी आंखें होती है ना जिन लोगों की, उनका कॉम्बिनेशन हम्म। क्या होता है बिग आईज का, वीनस प्लस मून। मतलब आंखें सुंदर होंगी ना, बड़ी होंगी तो। हम्म। कई लोगों की आई साइज में डिफरेंस होता है। एक छोटी एक बड़ी होती है। हम्म। डिफरेंस इन आईज साइज, साइज ऑफ आई जो भी लिख लो, है ना। तो हम्म। वीनस केतु, क्योंकि वीनस से ना आंखें देखते हैं, हम्म। शुक्र से। अच्छा। और जो आंखों की रोशनी देखते हैं वो सन मून से देखते हैं। अच्छा, वीनस से आइस देखते हैं। हम्म। क्योंकि रोशनी देने वाले तो सन और मून ही है ना हमें। हम्म। हम्म। तो डिफरेंस आ गया वीनस प्लस केतु से। ठीक है, क्लियर है ना, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं हो रही। नहीं नहीं नहीं। कलर ब्लाइंडनेस, हम्म। सन प्लस मून प्लस राहु। अब क्या है कि अगर जुपिटर किसी का, अब हम कुछ बेसिक चीजें पढ़ रहे हैं। जुपिटर अगर फायरी साइन में है, एक मिनट। फायरी जुपिटर। साइन पता है ना, 159। हम्म। अगर जुपिटर किसी का इस साइन में है, फायरी साइन में, तो ऐसे हम्म। लोगों को हीट से प्रॉब्लम होगी, किसी भी गर्म चीज वाली प्रवृत्ति की प्रॉब्लम से। जैसे गर्मी में जाने से प्रॉब्लम, पेट में पित्त बनने से प्रॉब्लम, हम्म। हीट से एलर्जी है, गर्मी हीट। ज्यादा लगेगी ना, बेसिकली गर्मी हाँ हाँ गर्मी भी ज्यादा लगेगी। हाँ, उसी से ही दिक्कतें होंगी। हम्म। जुपिटर अगर किसी का वाटर साइन में है, हम्म। वाटर साइन कौन से होते हैं, 4 8 12। हाँ। तो ऐसे तो लोगों को कोल्ड कफ और ये जितनी भी कफ से रिलेटेड समस्याएं होती है ना, बलगम बनना, हाँ हाँ। पानी भर जाना, वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम, जितनी भी वाटरी चीजें होती है ना, उस वैसी प्रॉब्लम्स होंगी। लंग्स में पानी भर जाना, ये सब ना। हम्म। चल भाई। एयर हो गया। हाँ, हाँ। वात पित्त कफ बोलते हैं ना, हम्म। तो ये हो गया पित्त आपका। हम्म। ये हो गया कफ, मतलब हाँ हिंदी वाला कफ। इसको लिख हाँ। के ना, आप कैसे लिखोगे। मैंने तो ऐसे हिंदी में ही लिख लिया है। हाँ, तो मैं कफ ऐसे लिख रही हूँ ताकि लोगों को कफ हाँ खांसी वाला ना लगे इसमें, है ना। हाँ, ठीक है ठीक है। और अब बचा वात। तो जुपिटर हम्म। अगर एयरी साइन में है, एयर साइन। वात, वाह। 3 7 11 होता है ना। हम्म। तो इनको क्या रहेगा, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, हम्म।
एसिडिटी, गैस, जितनी भी गैस से रिलेटेड प्रॉब्लम हो गई। हेलो गैस मैम, कब से चालू हो गया? काफी देर, हमें 1 घंटा हो गया है। 1 घंटा हो गया हमें तो। 1 घंटा हो गया? हाँ जी। आपने 5:30 नहीं बोला था? अच्छा नहीं तो तो गलती से टाइप हो गया। 12:30 से ही स्टार्ट हुआ है जी। ये अब आप वही वाला करवा रहे हो क्या, लिटिगेशन वाला? कौन सा करवा रहे हो अभी? नहीं नहीं, मेडिकल एस्ट्रोलॉजी करा था ना हमने लास्ट में, हाँ हाँ हाँ। उसके आगे का है, थोड़ा सा आपका रहा है 5 मिनट का, वो देख लेना। अच्छा ठीक है, मैं आपकी। इसका स्क्रीनशॉट ले लो। अच्छा। हाँ तो गैस्ट्रिक प्रॉब्लम, एसिडिटी। बस यही गैस से रिलेटेड जो समस्याएं होती हैं, वात वात। अच्छा ठीक है। मतलब हम चार्ट से ये बता सकते हैं कि पित्त की प्रॉब्लम रहेगी, कफ की प्रॉब्लम रहेगी, या वात हाँ, की प्रॉब्लम ये रहेगी। बात की है। तो आप उस चीज को बैलेंस करा दो उसकी बॉडी में किसी भी तरीके से। हम्म तो बहुत चीज इसमें ना, हजारों बीमारियां आ सकती हैं। बस हम्म हमें रूट कॉज पता लग गया है अब कि पित्त की प्रॉब्लम है, कफ की प्रॉब्लम है, या वात की प्रॉब्लम है। हम्म ये जुपिटर से पता चलेगा मैम? हाँ, हम्म जुपिटर अगर फायरी साइन में है, मतलब फायरी साइन होता है 1, 5, 9, तो आप इस ये वाली प्रॉब्लम होंगी। वाटर साइन में है, 4, 8, 12 में है, तो ये होगा। अच्छा। 7, 11 में है, तो ये होगा। जुपिटर मेरा कहाँ है? मेरा तो 1 में है। 11 में। मेरा 11 में है, मतलब मेरा बात है। तो हाँ गैस से मेरे रिलेटेड प्रॉब्लम होती होगी आपको, गैस हाँ। बनती हम्म, है। ये साइन है ना मैम? हाउस नहीं है, साइन है। हाँ, साइन मतलब राशि। साइन है, हाउस नहीं है। हाँ हाँ।